मुंबई विमानतळ जगभरातल्या रनवेंपैकी बिझी असणारा एक प्रमुख विमानतळ अठराशे पन्नास एकर परिसरात असलेल्या या धावपट्ट्यांवर दररोज शेकडो विमानं उड्डाण करतात आणि तेवढीच लँडही होतात मात्र मुंबई विमानतळावर लँड होणं किंवा उड्डाण करणं म्हणजे मृत्यूला आमंत्रण आहे का हा प्रश्न दिवसेंदिवस गंभीर होतोय त्याचं कारण विमानतला परिसर अवैध रितिया उजंग इमारती कोई बिल्डिंग से ट्रकर के क्रैश होता है यू नॉट गिव गटीज इट कुड हिट द पॉशस्ट ऑफ द सोसाइटीज और इट कुड गो एंड फॉल इन स्लम स्लम में गिरता है एक दो महीने के अंदर लोग भूल जाएंगे अगर वो कोई पॉश एरिया में जाके गिरेगी तो उसका इम्पैक्ट रहेगा

शंभर इमारती अवैध त्यांची संख्या आज चार च्या वर गेली आहे अगर में एक सौ 137 बिल्डिंग्स अगर थे वो कैसे बड़े कैसे बड़ा कैसे और इसका मूल कारण है 2010 में जितना एनओ सी ने खुद दिया है वो बहुत से इलीगल ग्रेटिफिकेशन लेके दिया है करप्शन कोल्यूशन ऑफ द बिल्डर्स मुंबई विमानतला नहीं तो जुहू एयरबेस वर की परिस्थिति ही वेग नहीं है जिथुन पवन हाउसोंप्टर्स उड्डा करता ये ये जुहू एयरपोर्ट से ओ के रिग्स के लिए मिनिमम सौ हेलीकॉप्टर ऑपरेशन पर डे यहाँ से होता है अभी यहाँ का इम्पोर्टेंट दूसरा इम्पोर्टेंट पार्ट है ये नाइट ऑपरेशन के लिए इट इज सिंपली अनफिट अगर रात को अगर रिग में कोई इमरजेंसी आता है फ्लाइट हेलीकॉप्टर हेलिकॉप्टर से उडेगा बिकॉज दिस एअरपोर्ट कैन नॉट बी यूज फॉर नाईट ऑपरेशन इट इज सच सिंपल थिंग हम ह्यूमन लाईफ को थोडा भी इम्पॉर्टन्स नहीं देते उच्च न्यायालयाच्या आदेशानंतर आता या अवैध इमारतींवर हातोडा पडतो की प्रवाशांचा आणि मुंबईकरांचा जीव टांगणीलाच ठेवला जातो हे पाहणं महत्वाचं आहे अमे राणे एबीपी माझा मुंबई